ને આપ <ohanina> <Ayah. hansan> <hansan> <hansan> <laughs> <hansAN>

हां करता नहीं है हां हां करता जा करता बोल तो बोल ऐसे दे तो छोड़ूं ऊपर वाले सर हां संगमश्वरला ना मी आता जेव्हा गेली ना आता तेव्हा एवढी दुकान होती अजिबात इकडून वळल्या ना त्यामुळे इकडे डेव्हलपमेंट जास्त झाली वाहतूक वाढली ना अजून ते संगमेश्वर ब्रिजचं काम अजून जाईल पाच वर्ष तरी अजून जाईल तोपर्यंत इकडे झालं डेव्हलप

कि बागियाँ थे ना बुर्जिया दूजी राजीव दूजी मन से दूजी हरा नासर वाजिर करना आयुष बागी तो खाया तो बाग माता हरमीनी ली आलूची दांडे

哦。嗯嗯嗯 Oh, the guy in

तिथल्या एका चॅनल वर ना देवाचीच जाते सगळ्या स्वामी समर्थ दुसरी ती याची आहे शंकर पार्वतीची आहे Obrigada. So...

छाया हुआ था, था। दीवारे फर्नीचर हर कोना उनकी यादें लिए हुए प्रतीत होता। परिवार के लोग एक दूसरे की ओर देखते थे लेकिन कोई शब्द

परिवार को भी उतना ही सम्मान और प्यार दिया जितना पहले परिवार को कमरे में मौजूद हर व्यक्ति विशेषकर सनी और बॉबी ने यह महसूस किया कि पिता ने दो घरों को अलग करने का नहीं, जोड़ कर का नहीं बल्कि रखने निर्णय लिया सनी का चेहरा गंभीर था वे हमेशा भावुक रहे हैं प्यार गुस्सा दुख और सम्मान सभी की मिश्रित भावना उनके भीतर थी उन्होंने अपनी माँ प्रकाश कौर के त्याग और संघर्ष को देखा था और पिता की दूसरी शादी को हमेशा एक जख्म माना लेकिन वसीयत पढ़ने के बाद समझ लिया कि पिता का उद्देश्य सिर्फ परिवार को एकता में रखना था उन्होंने चुपचाप सिर झुका लिया जैसे एक बेटे ने पिता की अंतिम इच्छा को चुपचाप स्वीकार कर लिया ने धीमी और स्थिर आवाज में कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए मेरे लिए धर्मेंद्र की यादें ही काफी है उनके शब्दों ने कमरे में एक गहरी शांति और सन्नाटा फैला दिया यह वाकई में दिखाता था की उनका दिल कितना कोमल और संवेदनशील था स्मशान घाट पर जब उन्होंने धर्मेंद्र को अंतिम दर्शन देने के लिए कदम रखा आंखें लाल थी, चेहरा भीगा हुआ था, पर उन्होंने फूट-फूट रोया। उनके हर कदम, हर हर कदम, सांस और हर नजर में, उनके जीवन का सबसे बड़ा सहारा खो जाने का दर्द छलक रहा था लोगों ने कहा कि यह वसीयत उनके लिए दौलत से अधिक मूल्यवान, सम्मान और प्यार थे एक पति का अपनी पत्नी और बच्चों के लिए अंतिम प्रेम और सम्मान था संपत्ति का विवरण देखने आरोप सामने आया की धर्मेंद्र की कुल संपत्ति लगभग तीन जीवन की मेहनत संघर्ष और यादों की संपत्ति चूहू का उनका बंगला फार्म हाउस विजेता फिल्म लग्जरी कारें निवेश सब कुछ उनकी मेहनत दूरदर्शिता और परिवार के प्रति जिम्मेदारी का परिणाम था चूहू बंगले की हर ईंट में उनके संघर्ष की कहानी और हर कमरे में उनकी हंसी और खुशियों की गूंज मौजूद थी फार्म हाउस में उन्होंने अपने हाथों से पेड़ लगाए खेतों की मिट्टी को छुआ और प्रकृति के करीब रहने का आनंद लिया वे कहते थे कि उनका दिल हमेशा किसान के रूप में दारियों की वास्तविकता धीरे धीरे सामने आए। विजेता फिल्म सिर्फ एक प्रोडक्शन हाउस नहीं बल्कि उनके बच्चों के लिए बनाई गई एक मजबूत विरासत उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में यह सुनिश्चित किया कि उनके बच्चों को केवल अभिनय या फिल्मी चमक नहीं मिले बल्कि उन्हें व्यवसाय प्रबंधन और जिम्मेदारी का अनुभव मिले सनी और बॉबी ने देखा की पिता ने अपने बेटों को फिल्म की स्क्रिप्ट चुनने शूटिंग प्लान तैयार करने और रिलीज की रणनीति बनाने में व्यक्तिगत रूप से प्रशिक्षित किया सपनों का जहाज और आने वाली पीढ़ियों के लिए मजबूत आधार बनाया धर्मेंद्र ने फिल्मों की कमाई को समझदारी से रियल एस्टेट, हॉस्पिटैलिटी और रेस्टोरेंट्स में लगाया हर निवेश में केवल लाभ की दृष्टि नहीं बल्कि भरोसे और स्थिरता की नींव रखी यह सब देख परिवार को एहसास हुआ की धर्मेंद्र है जो मजबूती से चले चाहे वह साधारण टैक्सी जैसी कार क्यों हो आज के देओल परिवार ने उनकी कुछ पसंदीदा कारों को संभाल कर रखा है ताकि हर बार उन्हें देख कर धर्मेंद्र की का वसीयत में सबसे अधिक चर्चा का विषय बन बने एक सौ एकड़ का फार्म हाउस लोनावला में था जिसे धर्मेंद्र ने स्पष्ट रूप से प्रकाश कौर और, और उनके बच्चों के नाम किया यह फैसला केवल संपत्ति का नहीं बल्कि उनके पहले परिवार के प्रति सम्मान और प्यार का प्रतीक कारण नहीं बनेगा बल्कि परिवार की एकता का प्रतीक रहेगा इसका फिल्म, भी उल्लेख ने स्पष्ट <laughs> का आधा हिस्सा पहले परिवार को और, आधा हिस्सा और उनकी बेटियों ईशा और आहारा बोले यह फैसला केवल संपत्ति धर्मेंद्र ने केवल दो घरों के बीच संतुलन ही नहीं रखा बल्कि यह भी सुनिश्चित किया कि उनके के झगड़ा या विवाद न पैदा हो। हाँ। सनी और हाँ। ने यह कि पिता ने यह निर्णय केवल पारिवारिक कर्तव्य की भावना से लिया गया था जिसमे पिता ने अपने जीवन में किए गए जिम्मेदारी

निकाल केवा लागणार काय माहिती माहित नाही